दुनिया की सबसे बहादुर पक्षी जो मगरमच्छ के मुंह से निवाला छीनकर खा जाती है और मगरमच्छ चाहकर भी इसका कुछ नहीं बिगाड़ पाता। दरअसल इस पंछी का नाम है इजिप्शियन प्लोवर। इस पंछी को जब भूख लगती है तो वह सीधा मगरमच्छ के मुंह में जाकर खाना ढूंढती है। असल में जब यह पंछी मगरमच्छ के पास जाती है तो मगरमच्छ अपना मुंह खोल लेता है, क्योंकि यह पंछी मगरमच्छ के दांतों में फंसे मांस को खाकर साफ कर देती है, जिससे मगरमच्छ को फायदा हो जाता है और पंछी का भी पेट भर जाता है।